हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय किचन। आज हम बुंदेलखंड की एक डिश बनाएंगे। आज की डिश का मेन इंग्रेडिएंट है आंवला। आंवले को आज अलग तरह से यूज़ करेंगे। कुछ इस तरह से बनकर तैयार होंगे हमारे बेसन और आंवले के आलू। सबसे पहले तो हमें कुछ इस तरह के 8 से 10 या जितनी ज़रूरत पड़े कुछ आंवलों की ज़रूरत पड़ेगी। ये हरे आंवले हैं, तो आप देख रहे हैं जैसा कि वीडियो में। इन्हें हम सबसे पहले काटेंगे। इनका जो पल्प है उसको हमें, यानी कि बाहर वाली जो स्किन है उसको आउट करना है, निकालना है, और ये बीज को हम फेंक देंगे कुछ इस तरह से। देखिए, ये आंवले का वैसे आपने अचार केवल और मुरब्बा ही खाया होगा, लेकिन यहाँ पर हम ये बेसन के आलू इसको कहते हैं। ये बुंदेलखंडी की रेसिपी है और पूरी तरह से शाकाहारी है। इसे आज हम ट्राई करेंगे। यकीन मानिए, ये दाल के साथ ये सब्ज़ी बहुत ही फिट बैठती है। अब इनको हम धो लेंगे। अब गैस ऑन कर ली है मैंने। इसमें एक पैन चढ़ा दिया है। आप कढ़ाई में भी बना सकते हैं। थोड़ा सा घी डाला है, आधा चम्मच। घी को अच्छे से पिघला लेते हैं। जब घी ठीक से पिघल जाए तो जो हमने आंवले हैं उनको धोकर रखा था, इसे डाल देंगे और आंवलों को अब हमें पकाना है घी में बराबर चलाते हुए। ये सॉफ्ट हो जाएंगे कुछ देर बाद। और इसमें नमक डाल लेते हैं, जिससे कि ये थोड़ा जल्दी सॉफ्ट होंगे और इनका एक्स्ट्रा जो मॉइस्चर है वो भी निकल जाएगा। तो हमने नमक यहाँ पर डाल लिया है, तो आगे पूरी डिश में आप नमक सावधानी से यूज़ करें। आंवले कुछ इस तरह के हो गए हैं, काफ़ी गल भी गए हैं। अब इन्हें हम मिक्सी में या सिलबट्टे में डालकर इसका एक महीन पेस्ट बना लेंगे। अब ये नीचे जो घी और नमक लगा हुआ है, इसमें मैं आधा कप बेसन या एक छोटी कटोरी बेसन डालकर भून लूँगी। बेसन को अच्छे से भूनना है, जलना नहीं चाहिए। इसे रोस्ट करना है धीमी आंच पर या फिर मीडियम फ्लेम में बराबर चलाते हुए कुछ इस तरह से। जब अच्छी सी खुशबू आने लगेगी तो बेसन भुन जाएगा। ये पेस्ट भी तैयार है। कुछ हरी मिर्च काट कर रख ली है। अब जो बेसन भून कर हमने रेडी किया है उसको एक बड़े बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे हल्का ठंडा होने के बाद। तो बेसन हमने यहाँ पर बोल में डाल लिया है। अब हम इसमें आंवले का जो पेस्ट हमने ये बनाया है इसको डालेंगे। आप इसे सिलबट्टे में भी पीस सकते हैं, ज़रूरत पड़े तो पीसने के लिए थोड़ा पानी भी डाल सकते हैं। ध्यान दें, जितना खट्टा खाना पसंद करें उसी हिसाब से आंवले का जो ये पेस्ट है उसको ऐड करें। हरी मिर्च मैंने बारीक कटी हुई डाल दी है। और ये गरम मसाला है, गरम मसाला थोड़ा सा डाल रही हूँ मैं यहाँ पर। और इसके साथ ही साथ मैं यहाँ पर हल्का सा नमक और यूज़ करूँगी। और अब मैं इसके बाद नमक नहीं यूज़ करूँगी, क्योंकि हमने पहले भी नमक यूज़ किया हुआ है। बहुत थोड़ा सा जीरा, भुना जीरा पाउडर है, और थोड़ा सा हल्दी पाउडर है, और धनिया पाउडर और मिर्च का पाउडर। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। लेकिन अगर आपका ये जो मिश्रण है ये अगर सूखा रह जाए तो आप इसमें पानी का छींटा लगा सकते हैं, लेकिन मेरे पास थोड़ी क्वांटिटी है। और हाँ, एक चीज़ नोट करने वाली है, यहाँ पर ये सरसों का तेल मैंने 2 चम्मच डाला हुआ है। और जो आंवला है वो भुनने के बाद में उसकी खटास पूरी तरह से ख़त्म हो जाती है। अब इसको अच्छे से इस तरह से हाथों से मिक्स कर लेंगे, थोड़ा सा रगड़ते हुए। अगर सूखा रह जाए तो थोड़ा पानी आप डाल सकते हैं। जिस तरह से इसका एक डो की तरह हमें तैयार करना है। एक स्टफिंग टाइप से है, लेकिन हमें स्टफ़ नहीं करना है किसी भी चीज़ के अंदर। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए, नमक और मिर्च आप टेस्ट कर सकते हैं, तो हम इस तरह से कुछ देखिए इसको रोल करेंगे, जिस तरह से ब्रेड रोल, या हमें बेसिकली आलू का शेप देना है। तो देखिए कुछ इस तरह के मैंने बनाकर तैयार कर रही हूँ मैं, थोड़ा सा लंबे, थोड़े से गोल। अब उबलते हुए पानी में हम सारे ये आलू डालकर इन्हें 10 मिनट के लिए हम बिना ढके हुए भाप में इनको पका लेते हैं। ढकना नहीं है। 10 मिनट बाद ये कुछ इस तरह के हो गए हैं, 8 से 10 मिनट बाद। तो इन्हें हम निकाल लेते हैं और 5 मिनट के लिए ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद में इन्हें हम बीच से कर लेंगे लंबा लंबा कट, 2 पार्ट में कुछ इस तरह से, जैसा आप वीडियो में देख पा रहे हैं, देख रहे होंगे। अंदर से ये थोड़े से जाली जाली हैं, और ये टाइट नहीं होते हैं उतने ज़्यादा जितना आपको दिख रहे हैं। ना ही ये ज़्यादा टाइट होते हैं, ना ही ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। अब फिर से हम पैन लेंगे, पैन में डालेंगे सरसों का तेल।
आप चाहें तो पूरी डिश घी में बना सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने राई ली है, हींग लिया है, अजवाइन है, जीरा है। ये चारों चीज़ें इसमें हम डाल देंगे और इन्हें धीमी आंच पर भून लेंगे। ध्यान दें कि जल ना जाए, तो फ्लेम को आप स्लो कर लीजिए। अब ये बेसन के जो आलू काट कर रखे थे, इन्हें हम डाल देंगे और बस अब इनको फ्राई कर लेना है इसी मसाले में। फ्लेम को आप यहाँ पर मीडियम टू स्लो ही रखें, अदरवाइज़ जल ना जाए। ये देखिए, अब इसमें डाल देंगे हम हल्की सी हल्दी, क्योंकि कलर थोड़ा सा फेड लग रहा है। आप ना डालना चाहें तो कुछ भी ना डालें। और थोड़ा सा मैंने गरम मसाला ऊपर से भी डाल दिया है। और बस इसी तरह से इसको मैंने 1 मिनट के लिए चलाते हुए थोड़ा सा इसको फ्राई कर लिया है। अब इसमें डाल देंगे हरा धनिया और बस ये तैयार हो चुकी है हमारे बेसन के आलू, बुंदेलखंडी बेसन के आलू। तो उम्मीद कर रही हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो लाइक कर दीजिए तुरंत और कमेंट भी छोड़ दीजिए कि रेसिपी कैसी लगी। और चैनल को अभी कर लीजिए सब्सक्राइब और घंटी वाला बटन भी दबा लीजिए।